हे गाइस, देखो हमारी शाम थी। उधर देखो, उधर चिपका है हमारा राम। उधर दिख रहा है आपको? इसलिए मैं आपको जूम करता हूँ। फोकस नहीं ले रहा भाई। अंदर वाले को लेना बे। एक सेकंड गाइस। क्या चिपका है? एक सेकंड गाइस, फोकस नहीं चल रहा। उस तरफ से आता हूँ ना। एक सेकंड रुको। अब मैंने श्याम दिखा दिया। अब इधर आपको हमारे राम दिखाई दे सुंदर से मोटू सा। है राम जी, आपको मोटू कह रहा हूँ मैं। यार सो रहा है गाइस, अभी जगा दिया मैंने। सो जाओ। ये श्याम गाइस, वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करना, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग बेटी। उई उई। थैंक्स फॉर वॉचिंग।